आज मुझे जाना था गन्ने की खेत की सिंचाई करने और मैं ट्रैक्टर पे सारा सामान रखकर रेडी हो जाता हूँ। फिर मैं ट्रैक्टर को लेकर सीधा खेत की तरफ चल देता हूँ। थोड़ी देर का सफर तय करने के बाद मैं अपने खेत में पहुँच जाता हूँ और खेत में ट्रैक्टर को खड़ा करके उसमें सिंचाई वाला पाइप लगा देता हूँ। फिर मैं सिंचाई करने लग जाता हूँ। सिंचाई करते करते भाई काफी टाइम हो गया था। गन्ने का खेत काफी बड़ा था। लगातार 6 घंटे मेहनत करने के बाद फाइनली हमने पूरे खेत की सिंचाई कर ली। सिंचाई का काम खत्म होने के बाद हम अपना ट्रैक्टर लेके चल देते हैं घर की ओर और फिर 15 मिनट बाद हम घर पे पहुंच जाते हैं।